अस्सलामुअलैकुम जी, दिस इज़ मी 𝐿 एंड यू वाचिंग सैयद पाकिस्तान। आज हम आपको एक बेहतरीन 2 कनाल का हाउस टूर कराने जा रहे हैं जो कि सैयद ब्रदर्स ने एक्सक्लूसिवली डिज़ाइन किया है और कंस्ट्रक्ट किया है और क्लाइंट को हैंड ओवर किया है। हम आज आपकी उन क्लाइंट से भी मुलाकात कराएंगे जिनके लिए एक बेहतरीन खूबसूरत जो है हमने ये घर बनाया है और बहुत डिटेल के साथ इसमें हम आपको टूर कराएंगे। और मॉडर्न कॉन्टेम्प्रेरी पैटर्न आप देख सकते हैं कि इसका फ्रंट एलिवेशन है और टोटल इसमें 6 बेडरूम्स की अकोमोडेशन है और बहुत खूबसूरती से आप देख सकते हैं कि मिनिमलिस्टिक कलर इसमें ब्लेंड किए गए हैं। तो आज है मेरे साथ, मैं आपको आज उनसे मुलाकात कराता हूं जिनके लिए हमने बहुत खूबसूरत जो है वो घर बनाया है। तो आए मेरे साथ। अस्सलाम वालेकुम सर, क्या हाल है आपका? कैसे हैं आप? ठीक ठाक है माशाल्लाह, बहुत बहुत मुबारक हो सर आपको। जी थैंक यू वेरी मच सर, मैं जानना चाहूँगा कि अपना थोड़ा तारुफ कराएं कि आपका नाम क्या है और क्या मसरूफियात है। जी, माय नेम इज़ 𝐼𝐧𝐬𝐭 एक्चुअली आई एम एक्चुअली वर्किंग इन फौजी फ्रेश एंड फ्रीज ओपा फ्राइज, आपने सुना होगा। आई एम वर्किंग एज ए की अकाउंट मैनेजर देयर और हमने बस ये अभी न्यूली बिल्ट हाउस किया सैयद ब्रदर से। तो थैंक यू वेरी मच फॉर कमिंग। सर आपका शुक्रिया। अच्छा सर, मुझे ये बताएं कि जो इसकी डिज़ाइन है जी तो उसमें ऑब्वियसली हमारी टीम भी इन्वॉल्व होगी और आपकी फैमिली भी इसमें इन्वॉल्व होगी, तो कैसा आप लोगों की केमिस्ट्री रही? जी एक्चुअली इट वाज अमेजिंग। मैं आई जस्ट वांट टू नेम जो आपके मलिक, उन्होंने बड़ा सपोर्ट किया और हम शुरू में थोड़े से हेजिडेंट थे बिकॉज ही वाज अ यंग चैप, जिस तरह होता है यूनिवर्सिटी ग्रेजुएट, और वो अभी उनका भी मेरे ख्याल दूसरा या तीसरा प्रोजेक्ट था, बट इट एंड्स वेरी वेल बिकॉज हिज कोऑपरेशन वाज अमेजिंग। वी हैव अ व्हाट्सएप ग्रुप और जिस वक्त भी हम उनको मैसेज करते थे, इवन एट 10 PM इन द नाइट, जो आइडियाज़ होते थे सब, आपको पता है इट्स अ कम्बिनेशन ऑफ आइडियाज़। ये घर जो है ये एक नहीं, वी हैव 4 फैमिली मेम्बर्स, तो हर एक के आइडियाज़ थे। He end up making this masterpiece for us. और हर एक का जो टेस्ट है वो डिफरेंट है। That's what I'm saying. उसको ब्लेंड करना और घर को जो है एक थीम में रखना एक बहुत बड़ा टास्क है। बहुत बड़ा टास्क था और आई थिंक ही डिड अमेजिंग जॉब। दैट्स व्हाई आई वांट टू थैंक हिम। और आल्सो मैं जो उनके ऑनर हैं सैयद ब्रदर के वसीम साहब, उनका बहुत कोऑपरेशन रही मेरे साथ। एक डायरेक्टर हैं उनके नेम्स मैं ज़रूर उनको मेंशन करूंगा। तो सर ये बताएंगे इसकी जो ट्रांसपेरेंसी थी वो कैसी रही? कि इट वाज अमेजिंग बिकॉज एवरीथिंग इज़ देयर। हम कोई भी वेंडर आता था, किसी तरह भी काम होता था, तो बड़ी अच्छी ट्रांसपेरेंसी रही। हमारी जितनी भी वेंडर्स थे, हम उनसे कहते थे, मैं अपना वेंडर भी लेके आता था, तो दे वर वेरी ओपन टू डिस्कस। आर्किटेक्ट साहब, वसीम साहब, हम उनसे कंसल्ट करते थे और विद इन आवर बजट जो भी हमारा उसमें था कस्टमाइज उन्होंने हमें सारे सोल्यूशन दिए एंड वेरी नाइस सर्विस। ओवरऑल आई एम वेरी हैप्पी विद सैयद ब्रदर। और जिस तरह का आपको पता है आजकल एक चल पड़ा है जो इकॉनमी का जो हालात थे, आई वॉज वेरी अफ्रेड ऑफ इट के सैयद ब्रदर एक्सपेंसिव होगी एकदम। और हमारा जो सैयद ब्रदर्स के साथ जब हुआ था कॉन्ट्रैक्ट उसके बाद, बट दे डिड ऑनर इट और थैंक्स टू देम के दे डोंट बैक आउट। जो हमारा उन्होंने एप्रिशिएट नहीं किया उन्होंने और दे स्टिल टेक केयर ऑफ अस। और ये उनकी बहुत बड़ा, आई जस्ट वसीम साहब का मैं उनको ऑनर करता हूँ। मैं उनके ऑफिस में भी गया था तो आई थैंक हिम कि चीज़ें बढ़ गई, आपको पता है पार्ट मटेरियल प्राइसेस एप्रिशिएट होगी, एवरीथिंग, और आपकी लेबर कॉस्ट, आपकी प्रोडक्ट कॉस्ट, लेकिन उन्होंने हमें बिल्कुल उसका कोई इफेक्ट नहीं होने दिया एंड दे एंड अप गिविंग अस दिस ब्यूटीफुल होम। माशाल्लाह। अच्छा, एक चीज़ मैंने नोटिस की है कि जो आपका फ्रंट एलिवेशन है जी वो बड़ा उसकी एक जाइंट लुक है। हालांकि आपके घर के सामने जो है वो 𝐶 का घर बन रहा है, जी बिल्कुल, लेकिन माशाल्लाह मैं भी आया हूँ तो मुझे आइडिया ही नहीं हुआ कि वो सामने 𝐶 का घर है, क्योंकि इसका जो एलिवेशन है वो इतना कॉन्टेम्प्रेरी पैटर्न्स है और इस तरह का एलिवेशन मैंने कोई मॉडल लाइन्स पे देखा ही नहीं है। जी बिल्कुल, ये एक्चुअली बिल्कुल आप सही कह रहे हैं। ये बहुत लोगों ने हमें कॉम्प्लीमेंट किया है। आई जस्ट मूव्ड इन, 1 वीक हुआ है हमें, लेकिन जितने भी लोग अभी हैं, बल्कि इवन सामने वाले जिनकी आप बात कर रहे हैं वो भी है, और बड़ा अच्छा डिजाइन किया गया और इसलिए इसका बड़ा ब्रॉडर लुक लगता है और दैट्स व्हाई एवरीबॉडी लव्स इट। और हमें तो भी काफ़ी इस पे कॉम्प्लीमेंट मिल रहे हैं और मैं तो सारे वो फॉरवर्ड because that's his job. He did it. हमने उनको no doubt पूरा मौका दिया, but he did an amazing job. So overall, thanks to सैयद ब्रदर, आप लोगों का, आप लोगों की टीम, you guys did amazing job. जो हम चाहते थे, we got it today. चलें जी, परफेक्ट है सर। अपना बहुत बहुत ख्याल रखें। Thank you very much जी, बहुत शुक्रिया। हम इसको देखते हैं। जी बिल्कुल, thank you very much.
तो ये देख सकते हैं कि आप इसकी जो फ्लोरिंग्स हैं इसको यहाँ पे बुक मैच किया गया है और इस पर यहाँ पे कंटिन्यूटी जो है हमें फ्लोरिंग्स पे नज़र आती है और ग्रेन्स जो हैं वो बहुत ज़्यादा डिफाइन है। अगर हम लाइटिंग की बात करें तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे नॉर्मली 3 कलर्स को ज़्यादा इस्तेमाल किया गया है। एक इसमें वुड कलर है, दूसरा वाइट कलर है और डार्क ब्लैक कलर है। इसके साथ ही अगर मैं आपको इसका कॉरिडोर एरिया दिखाऊँ तो राइट साइड के ऊपर जो है हमारा मेन लाउंज एरिया है और लाउंज एरिया की सबसे अच्छी बात यह है कि वो फेसिंग जो है वो लैंडस्केपिंग जोन है कि आप जो भी लॉन की या एंट्री की एक्टिविटी है वो आप इसमें देख सकते हैं। तो इस घर के जो हमारे एक मेन साहब हैं उनका नाम है, क्या नाम है आपका? ज़ारून। ज़ारून, आप कैसे हो? ठीक ठाक हो? ठीक है यार आपका तो लाउंज जो है वो बड़ा स्पेशियस है। आप यहाँ पे बैठ के क्या करते हो? बैठो, क्या करते हो लाउंज में बैठ के आप? ज़्यादा तो टीवी देखता हूँ। टीवी देखते हो? तो आपने तो बड़ा अच्छा यहाँ पे सोफ़ा रखा हुआ है। तो आपका इतना बड़ा लॉन है, लॉन में आप क्या खेलते हो? क्रिकेट। क्रिकेट खेलते हो? अच्छा, तो आपको यार नया घर आपका बहुत खूबसूरत है। तो आपके दोस्त नहीं कहते कि यार हमें भी अपने घर बुलाओ? हाँ कहते हैं कभी। तो बुलाया है आपने अपने दोस्तों को? बुलाया तो हूँ। हाँ। नहीं बुलाता तो नहीं हूँ, लेकिन वो हमारे पास टाइम नहीं होता है इसलिए। अच्छा, तो अब तो आपकी हॉलीडे स्टार्ट हो गई हैं। हाँ। सही। तो आपका रूम जो है वो फर्स्ट फ्लोर पे है? नहीं सेकंड फ्लोर। अच्छा, सेकंड फ्लोर पे है। तो आपने उसमें क्या गेम्स वगैरह रखी हुई हैं वहाँ? हाँ चलें ठीक है, हम आएंगे किसी दिन आपके साथ गेम्स खेलने। ठीक है सर? ठीक है। चलें आप बैठें। सो इस तरह अगर हम डिटेल्स देखें तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे टाइल्स को बहुत खूबसूरती से बुक मैच किया गया है और यहाँ पे जो ग्रेन्स हैं वो कितने ज़्यादा डिफाइन हैं। बिल्कुल सामने जो है हमारा लैंडस्केपिंग जोन है जहाँ पे आप देख सकते हैं कि ह्यूज विंडोज़ इस्तेमाल की गई हैं। तो जैसा कि आप ये देख सकते हैं कि ये इसकी जो है स्टेयरकेस एरिया है और जिसमें आप कलर्स देख सकते हैं कि बहुत मिनिमलिस्टिक पैटर्न्स पे इसको डिज़ाइन किया गया है। इसी तरह बिल्कुल ऊपर आते ही जो है सामने आपका किचनएड शेल्फ आ जाता है जो कि आपके फर्स्ट लेवल के ऊपर है और इसके साथ ही हमारा एक लाउंज एरिया है। लेफ़्ट साइड पे हमारा इंडो पैटियो है और आप देख सकते हैं कि इसकी फिनिशिंग्स कितनी खूबसूरत है, मिनिमलिस्टिक पैटर्न्स हैं और मॉडर्न कॉन्टेम्प्रेरी इसका जो है डिज़ाइन थीम है। इस तरह यहाँ पर हमें 2 बेडरूम्स मिलते हैं, एक राइट साइड पर और दूसरा लेफ़्ट साइड। तो फर्स्ट लेवल के राइट साइड के ऊपर आप देख सकते हैं कि ये हमारा एक किड्स रूम है और यहाँ पे देख सकते हैं कि बंकर बेड्स रखे गए हैं, साथ इसके वॉशरूम है और बहुत सामने जो है डबल हाइट एरिया है। इसके साथ ही हमारा एक और बेडरूम है और आप देख सकते हैं यहाँ पे फ्लोरिंग्स कितनी ज़्यादा खूबसूरत हैं। ग्रे और वाइट कलर को ब्लेंड किया गया है, ग्रेन्स कितने ज़्यादा डिफाइन है और इसी तरह इसके साथ में अगर आपको दिखाऊँ तो साथ ही इसका एक प्रेयर एरिया है और साथ ही इसका बहुत खूबसूरत जो है आप देख सकते हैं कि वॉशरूम है।